بولاية علي أمير المؤمنين عليه السلام. اللهم صل على محمد وعلى محمد. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أفضل الموجودات، العبد المؤيد والرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أعني أبا القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى روحه ونفسه وسهره وبسيه سيد الأتقياء والأسفياء مولى الموالي إمام المتقين علي بن أبي طالب. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أوصيائه لا سيما بقية الله في الأرضين روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام: إن أمرنا صعب مستصعب لا يحمله إلا ملك مقرب أو مؤمن امتحنه الله قلبه للإيمان، إلى أن قال: صلوني قبل أن تفقدوني. صلوات على محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. آپ حضرات کی بے انتہا محبت کا ممنون ہوں، اور سب کی فرمائشات اب شروع ہو چکی ہیں کہ نہج البلاغہ سے اس موضوع کو پڑھ دیں، اس موضوع کو پوری اول سے آخر نہج البلاغہ کو پیش کرنے کے لیے اہل بیت کے ایک اتنا سے ماننے والے، مجھے سے ماننے والے کے لیے بھی کم از کم بھی 100-150 مجالس سے آئے ہیں، اور 10 مجالس میں جتنا مختصر کر کے پیش کر سکتا ہوں پیش کر رہا ہوں. تو تمام فرمائشات میں پورا نہیں کر پاؤں گا، لیکن جو میں نے موضوعات نہج البلاغہ سے ذہن میں رکھے تھے چند موضوعات پیش کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں. سننا پسند فرمائیں. نہج البلاغہ کا جو پہلا خطبہ ہے وہ توحید سے متعلق اور خلقت سے متعلق ہے. بہت بڑے ایک سائنسدان نے اور ایک بہت بڑے مفکر نے جو مسلمان نہیں تھے، عیسائی تھے، تو انہوں نے نہج البلاغہ کے اس خلقت سے متعلق خطبے کو جب پڑھا تو جارج جوڈاک نے یہ جملہ کہا، جو جوڈاک انگلش میں کہتے ہیں اور جارج جوڈاک عربی میں لبنان کے، تو انہوں نے کہا کہ جس نے یہ خطبہ دیا ہے یا خود بنایا ہے دنیا کو یا بندے دیکھا، اتنی باریکیاں کوئی نہیں بیان کر سکتا. تذکرہ گرامی، یہ میں نے جو خطبہ نمبر 189 میں نے انتخاب کیا اس کا بھی بلکہ آخری حصہ تقوی سے متعلق ہے، دو چار جملے پیش کروں گا. مجھے سنونی قبل تفقدونی سے متعلق پیش کرنا ہے. آج میں جانتا ہوں کہ آپ لوگوں کی ویکینڈ بھی تمام ہو چکی ہے، تو مجھے آج زیادہ وقت نہیں لینا ہے، تو کوشش کروں گا کہانی سے چلیں گے میرے ساتھ. تو جو پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ کتنی باریکیاں اس کے اندر، اور خود نہج البلاغہ سے متعلق بڑے بڑے مفکرین نے یہ جملے کہے ہیں کہ نہج البلاغہ پڑھنے سے متعلق ابن ابی الحدید معتزلی علیہ سنت کے عالم شیعہ سنی میں آج جو جملہ پیش کر رہا ہوں، جلد نمبر 2 صبیح صالح محمد عبدو، یہ محمد عبدو مصر کے عالم دین ہیں، سنی عالم دین ہیں، شیعہ عالم دین ہیں، انہوں نے بھی نہج البلاغہ کی شرح لکھی ہے جامعۃ الازہر سے، ان کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 20 سے یہ پیش کر رہا ہوں چند جملے. بسم اللہ بسم اللہ. باقی آگے تشریح تو میری اپنی ہوگی، واقعات میں اپنے خود سے مختصر پیش کروں گا، وہاں سے پیش کر رہا ہوں. جارج جوڈاک کا صرف ایک جملہ پیش کر کے آگے بڑھوں گا. وہ کہتے ہیں کہ میری کتاب کی ابتدا میں، دا وائس آف ہیومن جسٹس کے ابتدا میں جملہ لکھ دیجیے گا، صوت العدالت الانسانیہ، کہ انسانی عدالت کی آواز کا نام علی ہے. یہ مسلمان نہیں ہے، عیسائی، ایک کرسچن ہے. وہ کہتے ہیں کہ انسانی عدالت کی آواز کا نام علی ہے. وہ کہتے ہیں کہ اگر میں یہ کہوں کہ عیسیٰ علی سے افضل ہے تو عقل اجازت نہیں دیتی، اور اگر یہ کہوں کہ علی عیسیٰ سے افضل ہے تو میرا دین اجازت نہیں دیتا، لیکن مجبور ہوں ماننے پہ
कि जो ईसा भी नहीं पहुंचा सके वो अली ने पहुंचा। ये कन्वर्ट नहीं हुआ अल्लाह ने ग्रामीण, उनको किसी ने बहुत बड़े बादशाह ने कुछ पैसे ऑफर किए कि भाई औरों पे भी लिखो हम पैसे देंगे, घबरा तो नहीं रहे बगैर नाम में सब कुछ पेश। एक बादशाह ने कहा कि भाई हम पैसे देंगे औरों पे भी लिखो, कहा मैं किसी और को इस लायक नहीं समझता उन पे लिखो, सिर्फ अली ने तालिबी पे लिखूंगा, पता नहीं बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही। तो कितनी बारीकी जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा के अंदर। मैंने जो आज इंतखाब किया है, मौला फरमाते हैं कि इन्ना अमरना सअबुन मुस्तसअब, बेशक हमारा अमर हमारे इल्म को समझना, हमारे अमर को समझना। अमर की तफसील में नहीं जा सकता इस वक्त, खुद उलिल अमर बता सकता है कि अमर क्या है। बस इतना ध्यान में रखिए कि इमाम उलिल अमर है, अमर हुकूमत का नाम नहीं है सिर्फ, उसमें तमाम चीजें आ जाती हैं। मैंने फिर भी कहा और मैं सोचा था कि मैं पहुंच जाके आगे बढ़ जाऊंगा यहां तक, ये सलूना का रूह बोले रूह मिन अम्र रब्बी, ए मेरे हबीब ये आपसे सवाल करते हैं रूह से मुताल्लिक कह दीजिए, रूह भी मेरे रब का एक अम्र है, रिज्क अम्र है, मौत और हयात अम्र है, कोई उलिल अम्र है जो सब जानता। सिर्फ मैंने तो इशारा किया, फिर भी मुझे भी नहीं मालूम कि मजमा किस तक है मेरे साथ और किस तक नहीं है। चलेंगे मेरे साथ तो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने खुतबे में फरमाया कि हमारा अम्र बहुत सख्त है और बहुत ज्यादा सख्त, साबुल मुस्तसअब यानी रखा भी उसे सख्त किया, ला युहम्मिलहु बाज़ुहु पे ला युहम्मिलहु किसी और इमाम से मंसूब है, इमाम ने फरमाया ला युहम्मिलहु, कोई भी सलाहियत नहीं रखता हमारे इस अम्र को अपने पास रखने की यानी समझने की सिवाय उस मोमिन के जिसका अल्लाह ने इम्तिहान लिया हो और वो इम्तिहान में कामयाब हो गया। इल्ला मोमिन यानी उस कल्बहु यतहम्मलहु यानी वो सिर्फ और सिर्फ मोमिन उसका दिल इसकी इस्तेदाद रखता है, इस सलाहियत रखता है, इम्तहानहुल्लाह कल्बहु लिल्ईमान जिसका अल्लाह ने इम्तिहान लिया हो, इम्तहानहुल्लाह इम्तिहान लिया हो और वो कामयाब रहा, तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने जिसका इम्तिहान लिया और वो कामयाब रहा। यानी गिरामी बहुत से आजमाइशों में नाकाम होते रहते हैं, बहुत से जब तक आजमाइश नहीं होती उनके ऐब छुपे रहते हैं, आजमाइशों में नाकाम होने से इंसान गिर जाता है। इबलीस भी तब तक छुपा हुआ था जब तक इम्तिहान नहीं हुआ, जब इम्तिहान हुआ तो पता चला अंदर से क्या था। बहुत से अफराद जब जनाब खत्म मर्तबत की बारगाह में थे तो सब के सब छुपे हुए थे, बाद में जब आजमाइश हुई, जब मैंने ज्यादा कुछ नहीं कहा, जब आजमाइश हुई जनाब अमीर अलैहिस्सलाम की विलायत की आजमाइश हुई और आजमाइश हुई तो बहुत से अफराद खुल के सामने आने लगे। ऐसे जाने गिरामी अपने आप को मजबूत रखे, मुस्तहकम रखे, आजमाइशों के अंदर इंसान का कामयाब होना बहुत जरूरी। तवज्जो है मेरे मेरे साथ आजमाइशों के अंदर। जनाब अमीर अलैहिस्सलाम यहाँ पे जुमला कहने के बाद आगे बढ़ते हैं और फिर बहुत सा बयान करने के बाद आखिर में जुमला कहते हैं कि सलूनी सलूनी कबल अन तफ्तदूनी, जो पूछना है पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझे खो दो। मैं आज हवाला जात देख रहा था, तकरीबन आधा घंटा मुझे लगा कि किस किस ने इस हदीस से मुतालिक लिखा है, किस किस ने इस पेशकाल किया, किस किस ने इसका एतराफ किया, तो खुद अहले सुन्नत के न जाने एक कसीर तादाद में उलमा की किताबों के अंदर मौजूद है, खुद अहमद बिन हम्बल से लेके इमाम अहमद बिन हम्बल से लेके आज तक के बहुत से उलमा ने इस 20वीं सदी हिजरी तक और शायद 21वीं सदी हिजरी के अंदर भी, क्योंकि मैंने इस सदी के अफराद का नहीं देखा, जिन सब ने इकरार किया है कि किसी सहाबी ने, किसी फर्द ने, किसी वली ने, किसी वसी ने यह जुमला नहीं कहा जो जनाब अमीर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो पूछना है पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझे खोदो, जो पूछना है पूछ लो। और अजान ग्रामीण जिस जिसने जनाब अमीर के अलावा किसी ने जुमला दोहराया है तो दुनिया में जलीलो खार हुआ, हत्ता यहां तक कि ने हमारे अइम्मा से कहा कि आप फरमाइए सलूनी सलूनी, तो मौला ने कहा कि मैं अपने दादा के इल्म का वारिस हूं लेकिन सलूनी नहीं कहूंगा। पूछा आप क्यों नहीं फरमाएंगे सलूनी का, क्योंकि हमारे जद अली ने भी तालिब अलैहिस्सलाम ने कहा हम नहीं कहेंगे ताकि उन्हीं से मखसूस रहे हो, हम अगर कहेंगे तो बहुत से हमारे जिद में और भी कहने लगेंगे, हम इतना इल्म रखते हुए कह रहे हैं कि हम नहीं कहेंगे। पता नहीं बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही, हम नहीं कहेंगे। इमाम मोहम्मद अलैहिस्सलाम से कहा, इमाम अली ने अलैहिस्सलाम से कहा कि आप कहिए सलूनी सलूनी, मौला ने कहा नहीं जो पूछना है पूछ लो लेकिन सलूनी नहीं कहूंगा, मैं अपने दादा के इल्म का वारिस हूं। अचानक रामी एक और लकब है जनाब अमीर का, लकब है अमीरुल मोमिनीन, सिर्फ जनाब अमीर से मखसूस है, किसी ने इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से कहा थोड़ा थोड़ा जहमत कर।
ابو الفضل العباس بلند سلام छठे माम से या अमीर المؤمنین मौला ने कहा तूने आज तो कह दिया आइंदा ना कहना कहा मौला क्या मोमिनों के अमीर नहीं है कहा हूं लेकिन क्योंकि हमारे जज अली ने भी तालिब की अदावत में दुश्मनी में बहुत से लोगों ने अमीर المؤمنین कहलाना शुरू कर दिया तो इसलिए तमाम इमामों ने फैसला किया कि अगर जब भी कहो अमीर المؤمنین तो मुराद लो अली इब्न अबी तालिब जब भी कहो किताब अल-इरशाद शेख मुफीद की जिल्द नंबर 2 के अंदर 1000 साल से ज्यादा पुरानी किताब है 1100 साल पुरानी किताब है वहां पे मौजूद है कहा कि सिवाय जनाब अली अलैहि सलाम किसी और को अमीर ना कहो बहुत से मखसूस है चीजें जनाब अमीर सुन रहे हैं तो बहुत सी चीजें मखसूस है जनाब अमीर अलैहि सलाम से किसी और को नहीं जिस तरह से जनाब खत्मी मर्तबत की बहुत सी चीजें मखसूस हैं खातमुन नबीन सिर्फ रसूल खुदा सैयदुल मुरसलीन सिर्फ रसूल खुदा हर 14 में से हर एक की कुछ ना कुछ चीजें मखसूस हैं जो उन्हीं से मखसूस हैं जैसे ये किताब है पूरी खसाइसुल हुसैनिया 700 सफों पे लिखा है वो चीजें जो सिर्फ इमाम हुसैन से मखसूस हैं आप तो बहुत ही गबरा के सुन रहे हैं शेख जाफर शोश्तरी ने 700 सफे लिखे अगर पढ़ने भी बैठे तो कई महीने चाहिए वो चीजें जो सिर्फ इमाम हुसैन से मखसूस हैं यहाँ पे दो बातें रोक के कह रहा हूँ तो जरा मैं पेश कर देता हूँ कि जनाब सैयदुल शुहदा से मखसूस हैं का किसी के लिए भी इतना तूलानी गम नहीं है किसी नबी किसी इमाम के लिए जितना जनाब सैयदुल शुहदा से मुतालिक है पता नहीं है या नहीं है किसी का अरबईन नहीं है किसी का सोयम नहीं है किसी का इतना अहतमाम नहीं है 2 महीने गम का जितना जनाब सैयदुल शुहदा मट्टी खाना इस्लाम में पानी के बाद मट्टी दो चीजें तहूर कहा जाता है कुछ लोग पहुंच गए पानी अगर वुजू करना हो गुज़ल करना हो तो पानी इस्तेमाल करते हैं पानी ना हो तो मट्टी से तयम्मुम किया जाता दोनों तो हो रहे हैं पाकीज़गी की चीजें हैं इससे भी इंसान अपने आप को पाक करता उससे भी पाक करता लेकिन पानी पीने की इजाजत है मट्टी खाने की इजाजत नहीं है मट्टी खाने की इस्लाम में इजाजत नहीं है मट्टी पाक है तयम्मुम हो सकता है मट्टी खाने की इजाजत नहीं है हत्ता अंबिया की कब्रों की मट्टी खाने की इजाजत नहीं है हत्ता सरवरे कायनात की जनाब अमीर की जनाब सैयदा किसी इमाम की कब्र की मट्टी खाने की इजाजत नहीं लेकिन सैयद शहदा की कब्र की मट्टी मट्टी नहीं है साके शिफा अपने हरम को भी मक्का वहां पे जहां अल्लाह का हरम है मक्का अल्लाह का हरम है परवरदिगार का हरम वहां पे खाना काबा फिर भी अल्लाह ने कहा यह मुअज्जमा कहलाएगा मदीना हरम है रसूल खुदा का मुनव्वरा कहलाएगा नजफ हरम है जनाब अमीर का कहा नजफ अशरफ कहलाएगा मशहद मुकद्दस कहलाएगा या अल्लाह का अर्श अर्शे मुअल्ला कहलाएगा या फिर हुसैन आपका हरम करबला है अल्लाह का खबरदार इसे जमीन पे ना समझना यहाँ हुसैन है करबला मोहल्ला है क्योंकि यहाँ हुसैन मैं अगर जिंदगी रही तो आखिरी शब्द जिसमें पेश कर दूंगा खसाइस जनाब सैयद शहदा के जुमे के दिन लेकिन आज अब तो वक्त गुजर रहा है मैं पेश करना चाह रहा था जनाब अमीर किस जुमले में कुछ चीजें मखसूस हैं जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से खुद जनाब सरवर कायनात की हदीस है या अली 3 चीजें अल्लाह ने आपको दी हैं जो मुझे भी नहीं दी थी बहुत घबरा रहे हैं अल्लाह ने ऐसे खुसर आपको दिए हैं जैसे मुझे भी नहीं दी खुद रसूल खुदा अपनी तरफ इशारा कर रहे हैं खुसरे मौसम कहा जाता है ताकि खुसरे बाईपास का जो है मनफी माना भी सवाल होता है इसलिए खुसरे मौसम कह रहा हूँ बहुत से अफराद से इतना पहुंचे फादर इन लॉ अल्लाह ने जैसे फादर इन लॉ आपको दी वैसे मुझे भी नहीं दी मुझे नहीं मालूम ये फजाइल पेश कर रहे हैं या अपना गिला कर रहे हैं तो लेकिन कहा कि या अली अल्लाह ने ऐसे फादर इन लॉ आपको दी जैसे मुझे भी नहीं अपनी तरफ इशारा तवज्जो हो
कहा जैसे अल्लाह ने सौजा आपको दी सईदा का मुझे भी वैसी कोई सौजा नहीं दी, जैसे अल्लाह ने बेटे आपको दी वैसे मुझे भी नहीं दिए। पता नहीं बात पहुंच रही नहीं पहुंच रही। अली और तीन चीजों के इजहार का मौका आपको मिला है कि मुझे भी इजहार का मौका नहीं मिलेगा। लेवाए हम का परचम हमेशा आपके पास रहा, क्या दुनिया में भी मेरा परचम आपके पास है आखिरत में भी, क्या आखिरत में भी ये परचम आप ही के हाथ में होगा। जो जन्नत में जाना चाहेगा हौज़े कौसर पे आएगा, आप ही के परचम तले आएगा। क्या शुजा मैं भी चले, लेकिन शुजात के इजहार का मौका जैसा आपको मिला किसी को नहीं मिला। तवज्जो अल्लाह ने कुछ चीजें आपको अदा की है किसी को नहीं अदा की है, जैसा आपके पास हो। जनाबे खुद सरवरे कायनात फरमा रहे कि ये चीजें आपके पास है, मुझे नहीं मालूम मैं सुनना चाह रहा या नहीं चाह रहा। कब जितना इल्म के भी का मौका मिला, कब मुझे कुल्लियाती कई चीज जवामेउल कलिम और आपने तमाम चीजों में से एक एक बाब से इतने इतने अबाब निकाले जो किसी नबी और वली ने नहीं निकाले, मुझे नहीं मालूम कितना मजमा है मेरे साथ। अल्लामनी रसूलुल्लाह अल्फ बाब, 1000 अब्बाब रसूल खुदा ने तालीम फरमाए, वही इलाही से मैंने हर हर बाब से 1000 अब्बाब और खोले। 1000 से 1000 एक मिलियन बनते हैं, मुझे नहीं मतलब मेरा मतलब है मेरे साथ या नहीं है। ये मसले नहीं है, फिकी मसले नहीं है, ये उलूम है। 1 मिलियन उलूम के मालिक को अली कहा जाता। और आगे जाने वाला हूं और ज्यादा परेशान कर बातें करूंगा, तो जो मैं सुनने का मुतहम्मिल है भाई वही मेरे साथ रहे, जाना जाना तो अभी चले जाइए। जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम का एक मखसूस फरमान है, सलूनी सलूनी कबल तफ़ज़ूलनी, जो पूछना है पूछने से पहले कि तुम मुझे खोदो। मैंने 2-3 दफा तर्जमा किया पहुंचा नहीं पाया, कहा जो पूछना है पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझे खो दो, तुम मुझे खो दो। कबल अन तफ़क़दून, ये नहीं कहा मैं ना रहूं, मैं तो रहूंगा तुम खो दोगे। है या नहीं मुझे नहीं मालूम किस तरह है। तो कहा मैं रहूंगा, क्या कबल अन तफ़क़दून मैं रहूंगा तुम मुझे खो दोगे, तुम्हारे ही मेरे तक रसाई नहीं होगी, मैं जवाब देना जानता हूँ। ऐसा नहीं कर, कुरान ने कहा शहीद जिंदा होते हैं। शहीद कौन होता है? दो अफराद मैदान जंग में चले जाएं, दोनों मारे जाएं, एक पैगंबर इस्लाम को मानता था आले मोहम्मद को मानता था, दूसरा नहीं मानता था, जो मानता था वो शहीद है, दूसरा बेमौत मारा गया वो मुर्दा है। तवज्जो हो, जो मानता था वो शहीद है, दूसरा मुर्दा है, मानने वाला शहीद है, शहीद जिंदा होता। कुरान कह रहा वला तहसबन्न लदीना कुतलू फी सबीलिल्लाह अमवात, जो राह खुदा में मारा जाए उसे गुमान भी मत करना, डोंट इवन थिंक दैट दे आर डेड, ये भी मत सोचना, गुमान भी मत करना वो मुर्दा। जो मानने वाला हो राह खुदा में मारा जाए, गुनहगार भी हो तो शहीद है और शहीद जिंदा होता, और जिसे मानता हो क्या वो जिंदा नहीं है? पहुंच रही है नहीं पहुंच रही? जो अफराद आपसे कहते हैं मुर्दों से मांगा नहीं जा सकता, अरे शहीद जिंदा होते हैं, जिस पे ईमान लाने से शहीद मरता नहीं है उस रसूल खुदा से कैसे नहीं मांगा जा सकता? अगर बात पहुंच रही हो तो वैसा लेकिन अभी मैं दलीलें आपके सामने पेश कर रहा हूँ। आज मैंने सारी तमहीद बांधी ताकि मैं उस जगह ले जा सकूं जहां मैं ले जाना चाह रहा हूं, अगर ना घबराए। अब जनाब अमीर ने फरमाया, और एक जगह नहीं कहा, मौला ने मुतअद्दिद मकामात पे कहा जो पूछना है पूछ लो, जो पूछना है पूछ लो। एक दफा नहीं कहा, मदीने में कहा, कूफे में कहा, जंग में कहा, घर में कहा, मस्जिद में कहा, हत्ता वक्ते शहादत कहा। ज़रबत लगी है मौला के सर में, और एक मरतबा जैसे घर पहुंचते हैं तो दूसरे दिन जो साहब मिलने के लिए आए उनसे कहते हैं जो पूछना है पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझे खोदो, मैं आखिर में पेश करूंगा। लेकिन जनाब अमीर से मेरा सवाल है, मौला आपने जब जिंदगी में इतनी मर्तबा कह दिया था, जंग के मौके पे कह दिया, मस्जिद में कह दिया, हर जगह कह दिया जो पूछना है पूछ लो, ये वक्त शहादत कहना क्यों जरूरी था जो पूछना है पूछ लो? ये वक्त शहादत कहना क्यों जरूरी था जो पूछना है पूछ लो इससे पहले कि तुम मुझे खोदो? तो मेरा दिल ये कहता है मेरे मौला मुझे जवाब देंगे कि किसी ने रसूल इस्लाम पे तोहमत लगाई थी कि जब वो आखिरी वक्त में थे कि इतना हाजिर रजुल ना यहजुर, ये हिजियान कह रहे, पता नहीं तवज्जो है या नहीं, किसी ने कहा था ये हिजियान कह रहे, कहा मैं फसीह हो के बता रहा हूं, सर में जरबत लगी है जो पूछना है पूछ लो। मेरे सर में जरबत
लगी है, इतना खून बह गया है और मेरी रंगत बिल्कुल सफेद पड़ गई, सब कह रहे हैं कि सारा खून बह रहा। मैं फिर भी कह रहा हूं जो पूछना है पूछ लो। जब वसी का ये आलम है तो नबी पे हिजियान ना कहना, जवाब है जनाब अमीर अलैहिस्सलाम का, दिफा है रसूल खुदा की ज़ात का। अगर रसूल खुदा की ज़ात गिरामी का दिफा जनाब अमीर ना करें तो कौन करेगा? इसलिए आपने फरमाया मैं दिफा करके बताऊंगा, मेरा अकीदा है। अगर बात पहुंच रही है तो साथ दीजिएगा। मेरा अकीदा है कि जनाब अमीर ने इसलिए वक्त शहादत कहा, जो पूछना पूछ लो। अब मुझे इब्तदा से आखिर तक एक एक मिसाल को पेश करना। पहले मौला ने मदीने में कहा जो पूछना पूछ लो, सलूनी सलूनी कबल दफ्तूनी। आप जानते ना सवाल कैसे हो रहे थे, आजमाइश वाले। मौला ने खुद से कहा हा होना इल्म जमा, मेरे सीने में इल्म है, जो पूछना पूछो, इम्तिहान मत लो, अपने इल्म का इजहार मत करो, सीखने की गरज से पूछो। मैं जुमला नहीं पहुंचा सका, इम्तिहान की गरज से सवाल मत करो। एक आदमी आया जेब से कुछ निकाला, कहा यानी बताइए मेरे हाथ में क्या है। मौला ने कहा कि तूने भी जेब से निकाला। देखिए मौला को कितनी अजियत हो रही थी, किस तरह के लोग हैं कि इम्तिहान ले रहे हैं। एक आदमी आ गया, यानी बताइए मेरे सर में बाल कितने हैं। मौला ने कहा अच्छा अगर मैं तुझे बता भी दूं तस्दीक किससे करवाएगा, कौन बैठ के तेरे बालों को बैठे दिन के बताएगा इतने ही बाल है जितने भी ने बताए। लेकिन एक बात सुन ले, साद इब्ने वक्कास ने सवाल किया था मेरे सर में बाल कितने, एक बात सुन ले, तेरे सर के हर बाल पे शैतान बैठा, और वो जो तेरे घर में बच्चा पल रहा है ना उमर साहब, वो मेरे बेटे का कातिल है। पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही, सुनना चाह रहे मौजू को, साथ देगा मेरा। जनाब अमीर ने कहा जो पूछना पूछ लो, मुख्तलिफ अफराद तो जिंदगी में मौला ने मुतअद्दिद मर्तबा मदीने में एक मर्तबा मेंबर पे आकर जो पूछना पूछ लो। एक साहब ने पूछा, नाम लिए बगैर आगे गुजर रहा हूं, कहा कि याली बताइए आज मैं खाऊंगा क्या। मौला ने कहा कि तू आज दूध चावल खाएगा। उसने कहा बस यही नहीं खाऊंगा। मेरा जुमला सुन लीजिएगा, मौला ने फरमाया क्योंकि मैंने कह दिया खुदा ने तेरी तकदीर में लिख दिया। तवज्जो है। मौला ने कहा आज तू दूध चावल खाएगा, कहा नहीं मुझे भी जिद है यही नहीं खाऊंगा। मौला ने कहा जा फिर, मैंने जब कह दिया खुदा ने तकदीर में लिख दिया। घर पहुंचा, बीबी से पूछा कभी क्या पका, कहा दूध चावल। अब मोहल्ले से कुछ और मांग के लिया, मैं दूध चावल ले खाऊंगा। बहुत देर बाद वापस आई, कहा क्या बात है इतनी देर से क्यों आई। कहा जिस घर में जा रही हूँ दूध चावल पके, पता नहीं तवज्जो है यार, जिस घर में जाके पूछती हूँ वहां पे दूध चावल ही पके हैं। कहा मैं बाहर मदीने से चला जाऊंगा। मदीने से बाहर निकला, बहुत भूख के मारे बुरा हाल है, मदीने की गर्मी, देखा दूर से काफिला आ रहा है। काफिले वालों ने कहा रुक जाओ कुछ खाने को हो तो दे दो। अभी हमने खाना खाया, खाना तो खत्म हो गया। कहा पूछो किसी के पास कुछ हो तो दे दो, रोटी का टुकड़ा कुछ भी हो दे दो। अचानक किसी ने सवाल किया कोई खाने में किसी के पास कुछ है, कहा दूध चावल है। तो उन्होंने कहा भाई ये दूध चावल खा लीजिएगा। नहीं मैं ये नहीं खाऊंगा, कुछ और हो तो दे दो। तो उस कबीले के काफिले के सालार ने कहा तूने पूछा क्यों था, तूने पूछा क्यों था, क्योंकि भूखा था। कहा हमारी तौहीन है तू मांगी और खाना ना खाए, खाना खाकर नहीं खाऊंगा। उन्होंने मार मार के खाना खाया। मदीने की तवज्जो, जैसे ही मदीने मार खा के खाना खा के आ रहा था, सामने देखा अली आ रहा है। मौला ने मुस्कुरा के पूछा क्या खा के आया। कहा अली मैंने दूध चावल नहीं खाए। मौला ने कहा झूठे, तूने दूध चावल भी खाए मार भी खाए। तो मार ना खाता, सिर्फ दूध चावल खाता। तुझे जिद थी मुझसे, तुझे ऐनात था, इसलिए अल्लाह ने वही तुझे खिलाया जो मैंने कहा था। लेकिन तेरे ऐनात की वजह से तूने मार भी खाया। जाने की रामी जनाबे अमीर अलैहिस्सलाम से लोग सवालात कर, चलेंगे मेरे साथ लोग सवालात करते रहे जनाबे। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, मैं वादा कर रहा हूँ इंशाल्लाह, लेकिन बात पहुंचाऊंगा जो मैंने आज तमहीद बांधी है। तो जनाबे अमीर से सवालात किए, जिसने जो सवाल किया, जिस मकाम पे सवाल किया, जिस जबान में सवाल किया, उसी जबान में मेरे मौला ने जवाब दिया। मुतअद्दिद मकामात पे मैदान जंग में कहा, कहा जो पूछना पूछ लो। एक आदमी ने कहा या अली बताइए वाहिद के क्या माना। एक आदमी ने कहा मौला इस मौके पे ये पूछ रहा वाहिद एक क्या माना। मौला ने कहा अगर लोगों को एक समझ में आ गया होता तो मेरे से मुकाबला ना करते, यानी तौहीद समझ में आई होती तो मैं अल्लाह का वली हूं। मैंने नहीं कहा मुझे मानो, अल्लाह ने कहा अली को मानो। पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं पहुंच रही।
मौला ने वहां तौहीद के मानी को बयान किया, नहीं पेश करूंगा, तफसील का वक्त नहीं है। मौला ने एक मरतबा खुद मस्जिद कूफा के अंदर लिखा, जो पूछना है पूछ लो, दोबारा वैसे सवाल होने लगे, खाऊंगा क्या, ये क्या होगा, वो क्या होगा। मौला ने कहा कि सवाल करो सीखने की गरज से। बहुत बड़ा मजमा था, 20-30 हज़ार का मजमा, मस्जिद भरी है, बाहर तक लोग हैं, दूर दूर तक लोग हैं। अचानक उसी मजमे के अंदर किसी आदमी ने सारे मजमे को चीरता हुआ आगे बढ़ने लगा, सर पे अमामा था, कमर पे पटका बांध रखा था, हाथ में असा था। सफेद रीश है। एक मरतबा आगे तशरीफ लाते हैं, या अमीर अल मोमिनीन, या अली नहीं कहते, नाम नहीं लेते मौला का, कहते या अमीर अल मोमिनीन, कहा अमीर अल मोमिनीन मेरे कुछ सवाल हैं लेकिन मैं अपनी जबान में पूछूंगा। मौला ने कहा जिस जबान में चाहिए सवाल कीजिए। तो उन्होंने कहा मैं अपनी इब्रानी जबान में सवाल करूंगा। उन्होंने सवाल किए और एक मरतबा कहा मैं गवाही देता हूँ अंता वसी मुस्तफा है हक्का, आप वसी मुस्तफा पर हक हैं। ये कहा उठ के चले गए, मन में देखने लगा कौन सी जबान थी, कितने सवाल थे, रफ्तार ज्यादा तो नहीं है, ज्यादा भी हो तो आप तैयार रहिए, मैं आज रफ्तार कम करने वाला नहीं हूँ। कहा कि कौन है, कहा भाई ये कहां से आया था, किस जबान में सवाल किया। तो जनाब अमीर ने कहा ये मेरा भाई खजर था, कई दिनों से इन्हें कुछ मसाइल तंग कर रहे थे, सवाल पूछने के लिए मेरे पास आए, मैंने जवाब दिए। उन्होंने कहा दिल को तशफी हो गई, सुकून नसीब हुआ, आज अली ने ऐसे जवाब दिए कि दिल मुतमईन हो गया। क्या कह के चले गए। अब मजमा परेशान है, रोक के पेश कर रहा हूँ, कुरान उठा के देखिए, जब जनाब मूसा ने कहा परवरदिगारा तेरा मुझ पर कितना गर्म है, तूने मेरे हाथों फिरौन को शिकस्त दिलवाई, साहिब उम्मत बनाया, साहिब किताब बनाया, साहिब शरीयत बना, का मूसा नाज ना करना, फौरन जाओ मेरे बंदे के पास, सीखना शुरू करो। जनाब मूसा ने जनाब शमून को लिया, चले रहे खुदा के अंदर, दरिया के साथ साथ चल रहे थे, एक मकाम से गुजरे, कहा कि लाओ दोबारा, सारा वाक्य छोड़ के गुजर रहा हूँ, कहा लाओ दोबारा वो मछली, कहा भाई रास्ते में मैंने खा ली थी और अजीबो गरीब हालत, वो कांटे जब मैंने दरिया में डाले मछली दोबारा बन गई, कहा वही तो हमारी मुलाकात की जगह थी, वापस चलो वही मिकात है। देखा कि एक बुजुर्ग बैठे, जनाबे मूसा के जमाने में भी बुजुर्ग थे, कहा ये कौन है, कहा मेरा ही नाम खिज्र है। तवज्जो, अल्लाह ने कहा मूसा इनसे जाके सीखो। जब जनाबे मूसा साहेब किताब, साहेब शरीयत, साहेब उम्मत, उलिल अज़म पैगंबर, तौरात जिन पे नाज़िल हुई हो, अल्लाह से कलाम किया, उन्हें जब सीखना हो तो खिज़र के पास जाओ, जब जनाबे खिज़र को सीखना हो तो अली के पास जाओ। जब जनाबे मूसा को सीखना हो तो खिज्र के पास, जब जनाबे खिज्र को सीखना हो तो अली के पास। सवाल होते रहे, इशारा करके इस आगे बढ़ूंगा। ये खुद एक पूरी किताब लिखी है खतीब बगदादी ने, और उन्होंने उसमें लिखा है कि कौन कौन से वाक़ किस किसने कहाँ पे कहा, जनाब अमीर ने किस किस मकाम पे कहा, कितने सवाल हुए। यहाँ तक एक मकाम पे खुद जनाब अमीर मस्जिद कूफा की ज्यादातर सहन का हिस्सा है, लेकिन जहाँ पे कवर थी वहां पे जनाब अमीर खुतबा दे रहे थे, कि किसी ने सवाल किया, कयाली ये बताइए, वसत के अंदर मजमे में खड़े हो गए सवाल के, कयाली ये बताइए जिब्राइल कहा। जनाब अमीर ने एक मतलब देखे, जिहाद डायरेक्शंस 6 है, डायरेक्शंस सामने पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे, इतनी है जिहाद, या साउथ अफ्रीका में कानून बदल गया, हाँ हूं तो करें पता चले कि सुन रहे हैं। जिहाद 6 डायरेक्शन, मेरे मौला ने एक मरतबा आसमान पे देखा, क्योंकि जनाबे जिब्राइल है फरिश्ता, तो मौला ने एक मरतबा आसमान पे देखा, सारे आसमानों की बुलंदियों को देख लिया, आसमान पे देखा, फिर एक मरतबा जमीन पे देखा, जमीन की गहराइयों में देख लिया, क्योंकि फरिश्ता है किसी भी चीज में मखलूक में तब्दील हो सकता, जमीन में देखा, सारी जमीन की गहराइयों को देख लिया, फिर दाईं तरफ देखा, सारे समंदरों को देख लिया, फिर बाईं तरफ देखा, सारे सहराओं के जंगलों को देख लिया, फिर सामने देखा, तमाम इंसानों में देखा, चरिंद में देखा, परिंद में देखा, फिर पीछे देखा, का जितनी मखलूकात है सब में तलाश कर लिया। कहो अय्युहस साइल, वो सवाल करने वाले, मैंने सारी कायनात छान मारी, मुझे जिब्राइल नजर नहीं आया, बस दो अफराद बचे, एक तू बचा, दूसरा मैं तो हूं अली इब्न अबी तालिब, बस तू है जिब्राइल। अली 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 अली
सारी कायनात को मैंने छान मारा, कहीं मुझे जिब्राइल नजर नहीं आ रहा, बस दो अफराद बची, एक मैं दूसरा तू, मैं हूँ अली इब्ने अबी तालिब, बस तू है जिब्राइल। अब सारा मजमा देख रहा था कि क्या ये जनाबे जिब्राइल है। एक मरतबा देखा कि वो उड़े, मस्जिद कूफा की छत को शगाफ किया, और एक मरतबा दोबारा जोड़ा और चले गए। अब एक मजमे में से आदमी खड़ा होगा, ये अली क्या जरूरत थी छत में शगाफ करने की, और जब जवाब मिल गया था तोड़ के चले जाते। मैं अपने अंदाज से पेश करना चाह रहा हूँ, अगर सुनना चाहो, अगर जनाबे जिब्राइल भी सवाल करके जवाब लेके उठ के चले जाते तो दोबारा कोई सवाल करता? न जाने किसे पैसे देके बिठा रखा था, न जाने कौन बैठा था सवाल के, हमें क्या पता थे जनाबे जिब्राइल या नहीं। जनाबे जिब्राइल ने कहा सिर्फ मैं फौरन शगाफ करके जोड़ सकता हूँ। मैं कहा कि मैं ही जिब्राइल, सुनेंगे अभी जो घबरा रहे हैं हजरात, अगर अल्लाह के नबी जनाबे अमीर ने मुतअद्दिद मकामात पे कहा जो पूछना है पूछ लो, और लोग सवालात करते रहे, यहां तक कि एक मर्तबा बिस्तर शहादत पे कहा जो पूछना है पूछ लो। करीब तरीन मौला के साहब से रिवायत के अल्फाज हैं, इसके मैं दिल से हवाला आपके सामने पेश कर दूंगा, बहारुल अनवार में है, शबाह पेशावर के अंदर है, अगर आप देखेंगे इंग्लिश में भी तर्जुमा है, उर्दू में है, फारसी अरबी में, लियाली पेशावर अलानवारु नौमानिया के अंदर है और मुतअद्दिद किताबों के अंदर है। तो मैं पेश कर रहा हूँ अब ये आपके खिदमत में। इतने असहाब थे कि जो बिस्तर के साथ साथ खड़े थे उनके पीछे कोई नहीं थी, करीबी तरीन अफराद हैं। तो एक मरतबा मौलाना इमाम हसन मुश्तबा से कहा का मेरे असहाब को आने दो, उनमें जनाबे अब्दुल्ला राफे हैं, जनाबे सासर ने सुहान है, जैद ने सुहान, ये करीबी तरीन मौला के चाहने चाहने वाले। सुनेंगे सबने एक सवाल किया, मौला ने कहा सलूनी सलूनी कबला दफदुनी वलाकिन खफफ मसअलतकुम, जो पूछना पूछ लो लेकिन कम सवाल करना, ज्यादा तौलानी सवाल ना करना, मेरा बहुत खून बह गया है, मुझसे बैठा नहीं जा रहा। अज़ीज़ाने गिरामी मौला की देखें, अज़मत को देखें, उस मकाम पे भी करीबी तरीन अफराद को इजाजत देते जो पूछना पूछ लो। मैं मसाइब पे नहीं आया, वहां पे सबने एक सवाल किया, यहाँ जनाबे साहब ने सुहान भाई हैं, और जब आप जाएंगे कूफे ज़ियारत के लिए मस्जिद कूफा मस्जिद साहला, जब जाएं मस्जिद साहला के साथ दो मसाजिद हैं, ज़ैद इब्न सुहान की और सासर इब्न सुहान की, जहां बाद में इमाम साहब की तशरीफ आखिरी होती है मंगल बुध की दरमियानी शब। तो वहां पे एक मरतबा सासर इब्न सुहान सवाल करते हैं, या अली मेरे कुछ सवाल तुलाने हैं, अगर आप इजाजत देंगे तो पूछूंगा। मौलाना ने कहा सासा आपको इजाजत। हजरत सासर इब्न सुहान बहुत बड़े खतीब थे, कूफे में अपने कबीले के सरदार थे, आशिद अमीरुल मोमिनीन। मौला जब खुतबा देने के लिए आते थे तो खुतबे से पहले मौला के ये खुतबा देते थे, क्योंकि कूफे वालों को तैयार करना कि अली आ रहे हैं, पता नहीं पहुंचा पा रहा हूं। अब सोचिए क्या मिजाज होगा जनाबे सासा के, जनाबे अमीर से पहले खुतबा दें और कहें कि अय्युहन्नास तैयार हो जाओ, तो मैं नहीं पता मौलाए कायनात आ रहा है। जब खुतबे के लिए मौला के तैयार करते, लोगों के जहन को तैयार करते, वादार करते, अजमत का एहसास करो, फिर मजमे से कहते खड़े हो जाओ, यानी बड़े जोशीले खतीब थे, बहुत जोश से खिताब करते थे और जनाबे अमीर से पहले खिताब किया करते थे। मौरखीन ने लिखा बहुत जोशीले खतीब थे, मजमे को तैयार करते कि अली ने भी तालिब खिताब करने वाले, उन्होंने कहा या अली मेरे सवाल कुछ तुलानी है, या अमीर अल मोमिनीन सवाल तुलानी है, अगर आप इजाजत दे तो सवाल करूंगा, गुस्ताखी नहीं करूंगा। मौलाना ने कहा सासा तुम्हें इजाजत है, तुमने पूरी जिंदगी मुझसे पहले खुतबा दिया, तुम्हें इजाजत है। का सासा पूछो, का जनाबे सासा ने कहा या अली मन अफ़ज़ल अंसाम आदम, मौला कौन अफजल है आप या आदम, घबरा गए हैं बुजुर्ग। मौला ने एक मरतबा जवाब दिया का सासा तज़कियतुल मर्इ लिनफ्सिही कबीह, सासा मर्द का अपनी जबान से अपनी तारीफ करना कभी शुमार होता, लेकिन मैं इसलिए बयान कर, इसलिए नहीं कि मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ कर रहा हूं, इसलिए बयान कर रहा हूं क्योंकि अल्लाह ने कुरान में कहा वह अम्मा बि नेमत रब्बिका फहद्दिस, जहां तक अल्लाह की नेमतों का ताल्लुक है उसका तज़किरा कीजिए, तवज्जो का, इसलिए नहीं कि मैं अपने मुंह से अपनी तारीफ कर रहा हूं, इसलिए बयान कर रहा हूं कि मैं किस किस से अफजल हूं, क्योंकि अल्लाह ने ये मुझ पर नेमतें नाजिल की हैं, उसने मुझे ऐसा बनाया, तवज्जो का, मुझे अल्लाह ने ये फजाइल दिए, मैं अपनी नेमतों का फजीलतों का इसलिए बयान कर रहा हूं कि अल्लाह की मुझ पे ये करम नवाजी है कि उसने मुझे ऐसा बनाया, अपने मुंह से तारीफ नहीं कर रहा। का सासा अना अफजल, मैं आदम से अफजल हूं, सुनेंगे, का सासा अना अफजल मैं आदम से अफजल हूं। जनाबे सासा ने कहा वलिमा ज़ालिका या अमीर अल मोमिनीन, ए जनाबे अमीर अल मोमिनीन ऐसा क्यों कर है कि आप आदम से अफजल। अब मौला ने सारे जवाब कुरान से दिए,
का सासा अल्लाह ने कुरान के अंदर जनाबे आदम से कहा ला तकरब हाज़िही शजरा फतकून मिन ज़ालिमीन। आदम आप और आपकी ज़ौजा इस पौधे के करीब न जाइएगा। अरबी में शजरा पौधे दरख्त दोनों को कहा जाता है, उर्दू में सिर्फ दरख्त को, ट्री प्लांट दोनों को कहते हैं। दलील पेश कर रहा हूं, कुरान में आया शजरतल यक़दीन, यक़दीन कहते हैं कद्दू को, कद्दू का पौधा होता है दरख्त नहीं। मुझे नहीं मालूम कितना मजमा है, कितने खो चुके हैं। तो शजरा दोनों को कहा जाता है। क्या कह सासा अल्लाह ने जनाबे आदम को मना किया गंदुम के करीब ना जाना, गंदुम खाने से मना किया था, गंदुम खाने से मना किया था, फिर भी जनाबे आदम रुक ना सके। गंदुम हराम नहीं है, अगर हराम की शय से रोकते रोका जाता जनाबे आदम को और वो ना रुकते तो फिर मासूम ना रहते। तवज्जो, जो गुनाह कर ले वो मासूम नहीं होता, लेकिन एक तरके औला हो सकता है कुछ मासूमीन से। भाई इस्मत की भी दो किस्में, इस्मत कुबरा और इस्मत सोगरा। इस्मत कुबरा यानी the higher level of infallibility and the lower level of infallibility. ऐसा नहीं कि रामी इस्मत है कुबरा पे जो फायज है वो सिर्फ 14 है, उनसे तरके औला भी नहीं होता। लेकिन जो इस्मत है सोगरा पे है अंबिया, उनसे तरके औला हो सकता और कुछ से हुआ भी। तो कोई औला है ना जो तर्क हो गया? जनाबे आपको औला था, हराम नहीं कर सकते, मासूम है। अल्लाह ने कहा यहीं पे इस पौधे के करीब ना जाइएगा। कद ए सासा जनाबे आदम को अल्लाह ने मना किया क्या इस पौधे के करीब ना, गंदुम के करीब ना जाइएगा। कहा सासा जनाबे आदम फिर भी ना रुके, क्या वहां पे जनाबे आदम फिर भी गंदुम उन्होंने खाए। कहा सासा अल्लाह ने मुझे रोका नहीं था। सासा अल्लाह ने जनाबे आदम को रोका था गंदुम से, फिर भी ना रुक सके। मुझे रोका नहीं था, मैंने पूरी जिंदगी जौ पे गुजार दी। मुझे नहीं मालूम कितना मजमा है। कहा मैंने पूरी जिंदगी जौ पे गुजार दी। कहा सासा मैंने फिर भी गंदुम नहीं खाया, रोका आदम को था, रोका मैं। मुझे रोका नहीं था, फिर भी मैं जौ पे मैंने जिंदगी गुजारी, मैंने कभी गंदुम नहीं खाया। जो है मौला कौन अफजल है? आप या हजरत नूह? अफजल, मैं नूह से अफजल हूँ। कब अल्लाह ताला का या अमीर अल मोमिनीन, ऐसा क्यों कर है कि आप जनाबे नूह से अफजल हैं? क्या सासा जनाबे नूह ने 950 साल तबलीग की, उसके बाद हाथ बलंद किए, कुरान की आयत रब्बे ला तज़र मिनल काफिरीन अलल अर्ज़ दियारा, परवरदिगार काफिरों में से एक को भी रूए जमीन पे जिंदा ना छोड़, इन सबको मार दे, सबको हर करके मार दे। कहा जनाबे नूह पे इतनी सख्तियां नहीं आई थी जितनी मुझ पे 25 साल में। लेकिन सासा जनाबे नूह ने बद्दुआ की, मैंने फिर भी पूरी जिंदगी कभी बद्दुआ नहीं की, पता नहीं है या नहीं। कहा सासा मैंने किसी को बद्दुआ नहीं दी। सुनेंगे कमान अफजल अंसाम इब्राहिम, मौला कौन अफजल है, आप या इब्राहिम अलैहिस्सलाम? क्या अना अफजल, मैं इब्राहिम से अफजल हूँ। कमले माले का या अमीरुल मोमिनीन, ऐसा क्यों कर है कि आप इब्राहिम से अफजल हैं? क्या सासा जनाबे इब्राहिम ने कुरान में कहा रब्बे अरनी कैफा तुहयिल मौता, परवरदिगारा मुझे मुर्दे जिंदा होते दिखा दे, मैं देखना चाहता हूं तो मुर्दों को कैसे जिंदा करता, मैं देखना चाहता हूं तो मुर्दों को कैसे जिंदा करेगा रोजे पे। हम अल्लाह ने कहा वलम चौमिन, ए इब्राहिम क्या आप ईमान नहीं रखते? कहा भला बेशक मैं ईमान रखता हूं, लेकिन तुम इन कल्बी इत्मीनान कल्ब की खातिर, फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ माय हार्ट, मैं इत्मीनान कल्ब की खातिर देखना चाहता हूं मुर्दे जिंदा कैसे होते हैं, ईमान रखता हूं। सासा मैंने किसी मकाम पे कहा था अगर सारे हिजाबात मेरी आंखों के सामने से हटा दिए जाए तो अली के यकीन में कोई इजाफा नहीं होगा। मुझे नहीं मालूम, मुझे नहीं मालूम क्या मेरे यकीन में कोई इजाफा नहीं होगा। मुझे नहीं मालूम मजमा चलेगा मेरे साथ या नहीं चलेगा। सुन लीजिए आखिरी जुमलों को पेश कर रहा हूं। क्या मन अफजल अंजा मूसा, या अली कौन अफजल है? आप अफजल है या जनाबे मूसा अफजल थे? क्या अना अफजल, क्या मैं मूसा से अफजल हूँ? क्या वले मा ज़ालिका या अमीरुल मोमिनीन, ऐसा क्यों कर है कि आप मूसा से अफजल हैं? क्या कुरान उठा के देख सूरह कसस के अंदर जनाबे मूसा ने एक मरतबा अल्लाह ने कहा इज़हब इला फिरौना इन्नहु तगा, मूसा जाओ जाके फिरौन को तबलीग करो, वो तुगयान कर हो गया, बागी हो गया, खुदाई का दावा करने लगा। मूसा जाके जाके तबलीग कीजिए। जनाबे मूसा ने कहा रब्बे इन्नी कतलतु मिनहुम नफ्सन,
परवरदिगार फिरौन के एक सिपाही का मैंने कत्ल किया था, वाजिबुल कत्ल था, जालिम था, जुल्म कर रहा था, सिर्फ एक को मार, तवज्जो हो, कह रब्बे इन्नी कतलतु मिनहुम नफ्सन फअखाफु यक्तुलूनी, मुझे इस बात का खौफ है कि उसके बदले मुझे मारना थे, फिरौन का लश्कर बहुत बड़ा है, फौज बहुत बड़ी, मेरे साथ मेरे भाई हारून को भेज दे, उश्तुत नहीं अजरी, मेरी कमर मजबूत हो जाएगी। तवज्जो, सारे अंबिया में जनाबे मूसा की हैबत मशहूर है, और उन्होंने एक जालिम का कत्ल किया था, एक जालिम वाजिबुल कत्ल को मारा था, लेकिन अल्लाह से कहा मेरे साथ मेरे भाई हारून को भेज दे। जनाबे अमीर फरमाते का सासा, जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने मुझसे कहा जाके मक्के में ऐलान बरात कर दो, मक्के का कोई ऐसा घर नहीं था जिस घर के अंदर कोई मेरे हाथों मारा ना गया। जब अल्लाह ने कहा बरात मिन अल्लाह, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तरफ से ऐलान बरात है, तबर्रा कर रहा अल्लाह, और मक्के वालों मक्का खाली कर दो, तो मुशरिक और नजस निकल जाओ यहाँ से। क्या जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने कहा जाओ जाके तबलीग करो, ना मैंने अल्लाह से कहा ना मैंने रसूल खुदा, सारे मतलब की तरफ क्या, ना मैंने अल्लाह से कहा ना रसूल खुदा से, मेरे साथ किसी को भेजे मैं तन्हा हूँ, मैंने नहीं कहा मेरे साथ किसी को भेजे, मक्के का कोई घर नहीं था जहां कोई मेरे हाथों मारा ना गया। कर सासा, जब मैं मक्के पहुंचा, मक्का वादी है, चारों तरफ पहाड़, मैं पहाड़ पे चढ़ा, जब मैं उतर रहा था सारे मक्के वाले देख रहे थे अली आ रहा, सब के सब खान मस्जिद हराम में जमा होने लगे। कहा सासा, जब सारे मक्के वाले जमा हो गए, मैं बड़े इत्मीनान से एक मरतबा मस्जिद हराम में दाखिल हुआ, खाना काबा की छत पे चढ़ा, मैंने सूरह तौबा सूरह बरात की आयत की तिलावत की, और मक्के वालों तुम नजीसो निकल जाओ, जाओ मुशरिकी तुम खाली कर दो मक्के को, अल्लाह और अल्लाह के रसूल ने ऐलान बरात किया, मैं भी ऐलान बरात करता हूँ। कहा सासा, जब मैं खाना काबा की छत से उतरा, तो जैसे शेर कछाड़ से शिकार को लेके चलता, किसी बकरी में हिम्मत नहीं होती रास्ता रोक लो, जब मैं खाना काबा की छत से उतरा, तो जैसे शेर कछाड़ से अपने शिकार को लेके चलता, सासा किसी बकरी में हिम्मत नहीं होती शेर का रास्ता रोक ले। कहा सासा, मैंने सारे मुशरिकीन मक्का के चेहरों को देखा, सब पे खौफ था, फिर मैंने अपने दिल में झांक के देखा, मैं बड़ा मुतमईन था। कहा सासा, इसलिए मैं मूसा से अफजल हूं, पता नहीं बात पहुंची है नहीं पहुंची। कहा सासा, मुझे कोई खौफ नहीं था, मुशरिकीन सारे के सारे मक्के में भरे हुए थे, लेकिन मुझे कोई खौफ नहीं था। जाने की नामी आखिरी जुमला पेश कर रहा हूँ। कहा मन अफजल अंसा में ईसा, ए अमीरुल मोमिनीन आप अफजल हैं या ईसा अफजल थे? कहा अन्ना अफजल, मैं ईसा से अफजल। कहा वलेमा दाले का, या अमीरुल मोमिनीन ऐसा क्यों कर है कि आप ईसा से अफजल हैं? कहा सासा, जब जनाबे मरियम बैतुल मुकद्दस के अंदर थी, ईसा का वक्त विलादत करीब आया, तो आवाज कुदरत आई, या मरियम हाजा बैतुल इबादा लल बैतुल विलादा। तवज्जो, क्या एक मतलब आवाज कुदरत है, मरियम ये इबादत का घर है, विलादत का नहीं, आप यहाँ से उखरोगी बाहर तशरीफ ले जाइए, ईसा की विलादत यहाँ नहीं होगी। का सासा, जनाबे मरियम को अल्लाह ने कहा चली जाइए, मेरी माँ खाना काबा के अंदर नहीं थी, काबे से बाहर थी, जब तवाज कराई थी एक मरतबा दीवारे काबा शक हुई, अंदर से आवाज आई, या फातिमा उदखली, फातिमा अंदर तशरीफ लाइए। का सासा, जानते हो मुकाबला मरियम और फातिमा का नहीं था, मुकाबला मेरा ईसा का, मरियम को ईसा की वजह से निकाला गया, मेरी माँ को मेरी वजह से अंदर बुलाया गया। तो मेरी वजह से बुलाया गया, बीबी की शान में आवाज़ें बुलंद सलाम अल्लाह सल्ले अला मोहम्मद।
आसा मैं ईसा से अफजल हूँ। अजान गिरामी, आपको अंदाजा है किस इमाम के मानने वाले हैं? आज अगर बहुत से मुसलमानों को मारिफत नहीं है, बहुत से अफराद जनाब अमीर के कलाम को भी पढ़ते हैं, सुनते भी हैं। अली उस वक्त भी मजलूम थे, आज भी मजलूम है। सबसे बड़ा जुल्म अमीरुल मोमिनीन भी ये है कि लोग जानते हुए कि कैसे कैसे लोग थे, फिर भी मौला के मुकाबले में लाके कहते हैं कि नहीं, उनका भी हक बनता था। अरे इससे बड़ा जनाब अमीर पे क्या जुल्म होगा कि जिसके मुकाबले में ना इल्म में, ना मारिफत में, ना शुजाअत में, ना सखावत में, तमाम कमालात के अंदर अली अली है। एक जुमला पेश करना चाह रहा हूँ सुन्नत के मौरिफ, सुनेंगे? घबरा तो नहीं रहे ग्रामी, वो अहले सुन्नत के आलिम कहते हैं 700 बल्कि शायद 900 साल पहले उन्होंने किताब लिखी, वो कहते हैं मैंने तमाम के तमाम सहाबा के जितने मनाकिब हैं सबको देखा, उन तमाम मनाकिब में मैंने अली को सारे सहाबा का सरदार पाया, लेकिन मैंने अली के 70 से ज्यादा ऐसे फजाइल देखे जिसमें कोई सहाबी शरीक नहीं। अली अली अज़ीज़ाने गिरामी, हत्ता अगर अहले सुन्नत भी तासुब के बगैर देखें तो जनाब अमीर का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। आज बाज़ोकात मीडिया पर हम सुनने में आता है कि लोग कैसे कैसे जुमले जनाब अमीर से मुतालिक कह जाते हैं औरों को तकाबुल पे पेश कर देते हैं। सुन रहे हैं? बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अगर कोई दो चार सफ़ा देखे तो सुन लीजिएगा बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। आज हमारे पाकिस्तान के मीडिया पे बाज़ोकात ये नहीं देखते कि हम किसके मुतालिक बात कर रहे हैं। चलें कुछ बेमारिफत अफराद हैं, लेकिन जब हमारे अफराद जाएँ तो बड़ी जिम्मेदारी से जाएँ, और जब बात करें तो फिर या तो फिर ये ना कहें कि हम नुमाइंदगी कर रहे हैं पूरी कौम की, और जब नुमाइंदगी करें तो फिर जिम्मेदारी से जाना पेश करें। मैं ये बात मेरा किला है अपने लोगों से कि जब जाएं टीवी पे तो फिर उस वक्त या तो फिर ना कहें कि हम यहाँ नुमाइंदगी करने आए, जब पूरी कौम की नुमाइंदगी करें तो फिर नुमाइंदगी ऐसी करें जैसी अहले बैत अलैहिस्सलाम चाहते हैं उनकी नुमाइंदगी की जाए। बात पहुंच रही तो बुरा तो नहीं बना रहा मैं, दो चार और बात सब कहने वाला। सलवात को कभी भी जहमत ना समझें बल्कि रहमत समझते हुए पढ़ा कीजिए। अजाने के रामी, जनाबे अमीर से मुताले कहीं पे भी बात हो, हम मोहम्मद वाले मोहम्मद के मानने वाले, जब हम 14 के मानने वाले। आज बहुत से अफराद की जो एतराज़ करते हैं, एक सिर्फ शुभे का इजाद जवाब दूंगा और उसके बाद आपकी जहमत का तवाफ करूंगा। सिलसिले की पांचवी मजलिस है। ऐजाने गिरामी, आज जितने भी एतराज़ शुभात पेश किए जाए, हम सबका दिफा हमारी जिम्मेदारी है, औरों से मुताल्लिक हमें कुछ नहीं मालूम। हम जब कहते हैं कि हम अहले बैत के मानने वाले हैं तो अहले बैत के मानने वालों की जिम्मेदारी ज्यादा है, हर जगह पे नुमाइंदगी हमें करनी है। आज बहुत से अफराद ये कह देते हैं कि भाई हम मुसलमान हैं और ये शिया हैं, और बहुत से हमारे भी अफराद कह देते हैं कि हम शिया ये मुसलमान हैं। नहीं, मुसलमान हम ही हैं, तवज्जो हो। नहीं, इसका मुझे मैं नहीं पहुंचा सका। हम ही मुसलमान हैं। जनाब सरवर कायनात ने जो लफ्ज इस्लाम का दिया है, मुसलमान भी हम हैं, और शिया ने अली नबी तालिब भी सरवर कायनात ने लकब दिया। हम अपने आप को कभी भी इस्लाम से खारिज करके ना पेश करें, कहें कि वो जो रसूल इस्लाम ने चाहा था जैसे मुसलमान हो, वो मुसलमान हम हैं। सरवर कायनात की अपने जिंदगी के अंदर खुद कुछ ऐसे सहाबा थे जिन्हें खुद कहा जाता था ये अली के शिया हैं, जनाब सलमान, जनाब अबू ज़र, जनाब मकदार, जनाब अम्मा, बहुत से ऐसे अफराद है जिन्हें कहा जाता अली व शिया तो हुमुल फायज़ून। जब भी तारफ करवाएं तो ये ना कहें कि हम इस्लाम से खारिज हैं, बल्कि कहें कि हम ही शिया मुसलमान, हम ही वो हैं जिनके लिए कुरान में जगह जगह पे के हैं जनाब अमीर के मानने वालों के लिए। जब भी कुरान में आया लफ्ज मोमिन, आपने कभी गौर किया कि ईमान वालों और आइम अलैहि सलाम ने कहा जब आया करे तो कहा करो लब्बैक लब्बैक, ए ईमान वालों का क्यों बोला? क्या क्योंकि जो अली की विलायत को मानता है वही मोमिन है। तवज्जो, ये सारे अलकाब हमारे लिए हैं, किसी और को ना दीजिए। वो साबित करें कि वो अहले बैत को मानने वाले, इतना लफ्ज अहले बैत दोहराएं कि हर आदमी मुजरिम महसूस करे। अगर अहले बैत इनके पास है तो हमारे पास क्या? बात पहुंच रही है। हर जगह पे लफ्ज अहले बैत इतना आपके विरद जबान होना चाहिए। कुरान किससे समझते हो? अहले बैत से। सीरत रसूल खुदा को किससे हासिल करते हो? कहा अहले बैत से। किसके फिका को मानते हो? फिके अहले बैत को। तवज्जो है। हदीस किससे लेते हो? अहले बैत अलैहिस्सलाम से। जो कुछ भी बात करें, जो कुछ कहें, कहें अहले बैत अलैहिस्सलाम। हर आदमी सोचने पे मजबूर हो इनके पास अहले बैत है तो हमारे पास क्या? फिरते ज़बान अहले बैत आपका इतना हो। कुरान और अहले बैत के मानने वाले हम हैं, कभी किसी और से मुताल्लिक ना बात करें। हम मानने वाले कुरान से,
हम मानते सुन्नत नबवी को, हम इस्लाम के मानने वाले, हम ईमान वाले, हम तकवे वाले, हम अहले बैत अलैहिस्सलाम वाले। कभी भी मत कहिए कोई लकब किसी के लिए नहीं, सारे अच्छे लकब अली के मानने वालों के लिए। बात पहुंच गई है अभी तक नहीं पहुंची है? तो इसलिए कोई भी लकब जो अल्लाह सुबहान तआला ने दिया है वो तमाम अलकाब अहले बैत अलैहिस्सलाम के मानने वालों के लिए। एक आखिरी पैगाम दूंगा अपने तमाम नौजवानों को, भाइयों को, बच्चों को, हमेशा चंद अल्फाज ऐसे याद रखें जब गैर मुस्लिमों में जाएं तो पेश कर सके। किसका पैगाम है ये? इस्लाम का पैगाम। चंद जुमले कहां से याद करें? कुरान से, नहजुलबलागा से। जनाब अभी से पूछा या अली बताइए इस्लाम की डेफिनेशन क्या है? ऐसी तारीफ पेश कर रहा हूँ ना मुझसे पहले किसी ने डेफिनेशन दी है ऐसी, ना मेरे बाप को दी है। हमारे बच्चों को मालूम होना चाहिए। अज़ान ग्रामी चंद अल्फाज ऐसे याद हों, जब जहाँ जाएं फौरन पेश करें, हर आदमी कहे अच्छा ये इस्लाम है, हम इस्लाम की नुमाइंदगी करें। दूसरे कोई ठेकेदार नहीं है इस्लाम की। मैं एक आखिरी बात कह रहा हूँ, बुरा ना मनाइए किस बात का, और मैं बड़े दिल से कह रहा हूँ इस बात को। आज तबलीग का ठेका दो ग्रोहों ने ले रखा है, या ईसाइयों ने या वहाबियों ने। सबसे बड़ा हमारा इम्तियाज है, हम बताएं लोगों को अहले बैत अलैहिस्सलाम, हम कुरान अहले बैत तवज्जो है। शियों को ज़ाहिर है यही शौक है कि बड़े बड़े सारे जन्नत के महल हमारे हों। मैं उसे शिया ही नहीं मानता जो अकेला जन्नत में चला जाए, 10-15-20 साथ लेके जाए। जो अकेला जन्नत में चला गया उसने क्या कमाल किया, वो तो पहुंच ही जाइएगा। पता नहीं बात पहुंच रही है नहीं। शिया अकेला जन्नत में चला जाए मैं उसको शिया नहीं मानता। जन्नत में अकेला नहीं, कम से कम भी 10-15-12 इमामों के नाम पे 12 फराज साथ लेके जाए। अजाने के नाम कोई भी पूछे आपके जहन के अंदर सवाल का जवाब होना चाहिए। कभी शुभे का जवाब आपके बच्चों को सिखा के भेजिए। हम अहले बैत अलैहिस्सलाम की नुमाइंदगी करने वाले, हमारे पास इस्लाम, दूसरे नहीं। वो न जाने कैसे कैसे हिंदू आए दिखा रहे हैं, जानवरों की शक्लें दिखाते हैं, जानवरों की शक्लें दिखा के लोगों को मुसलमान कर लेते हैं, हाजी की, सांप की, न जाने क्या क्या, और इसी किस्म की शक्लें बहुत से मुसलमान दिखा रहे हैं। मैंने जुमला कह दिया बहुत सा, और वो मुसलमान कर लेते हैं। हमारे पास असल इस्लाम, इस्लाम कुरान अहले बैत हमारे पास है। अगर हम लोगों तक नहीं पहुंचा रहे तो हम जवाब दे हैं। ऐजान ग्रामी मैंने कहा था सब बातें, लेकिन मैं कहना जिम्मेदार इसमें कोई दुनिया के अंदर कहीं पे भी, मैंने कहा आज आपके तमाम इंतजामिया के इमाम बरगाह से मिला हूं कि आशूरा पे जुलूस जरूर रखें, आशूरा का जुलूस जरूर हो, जहां जाए कम अज कम कह तो सके अरे ये हुसैन के मानने वाले, आशूरा का जुलूस हो, हम कह सके हम नुमाइंदगी करते हैं आले मोहम्मद की। अगर बात नहीं पहुंची है फिर दोबारा कल दोहरा दूंगा, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमारे तमाम जवान सीखे हुए हों, 2-4 जुमले इतने ज़रूर आने चाहिए जहाँ जाएँ अहले बैत की नुमाइंदगी कर सकें। अज़ान ग्रामी मैदान करबला के अंदर जो बच्चे भी मौजूद थे वो दीन की पूरी तरह से नुमाइंदगी कर रहे थे। अहले बैत के बच्चे, किसी बड़े से बड़े दुश्मन अहले बैत ने नहीं लिखा कि कोई बच्चा मैदान करबला से भाग गया। अज़ान ग्रामी अज़मत आले मोहम्मद की अगर हम नहीं पहुँचाएंगे तो और दुनिया में कौन पहुँचाएगा? ये सब के सब यहाँ लोग प्यासे हैं तालीमात आले मोहम्मद के। ये जितने यहाँ पे जितने जराय में ये सब इसलिए क्योंकि ये अहले बैत को नहीं पहचानते। आज दुनिया के अंदर एक पैगाम जो उसमें हिस्सा लेगा उसी के लिए शफात है कब्र में। रोज़े क़यामत तो हो जाएगी ठीक है, मेरा वादा है कि कब्र में ही शफात हो जाएगी, कोई आजमाइश कोई बरज़ख के अंदर भी सख्ती नहीं, अगर जनाब सैयद शुहदा के पैगाम को आपने आप किया। ये अज़ादारी का नाम हो जाए, ये पैगाम आम हो जाए। बात का बुरा तो नहीं मनाया, चंद अफराद ने कह दिया कि माशाल्लाह बाकी अफराद खामोश बैठे। मौला हुसैन की शान में आवाज़ें बुलंद सलाम, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद आले मोहम्मद। वाजिल फर्ज है, मैंने ज़हन को तमाम किया। अज़ान गिरामी ये पैगाम सारी दुनिया तक पहुंचाना हम पे वाजिब व लाजिम है। अगर कोई अच्छी शय हो किसी के पास तो उसका दूसरों तक पहुँचाना ज़रूरी है। हम इस्लाम के हकीकी मानने वाले हैं, हम पे वाजिब व लाजिम है। हत्ता जितना भी बोझ हो लोगों के अंदर, हम मुसलसल कहीं ना कहीं अखबार में कोई पैगाम दे दीजिए, अहलेबैत का कोई ना कोई फरमान है सरवरे कायनात को भेजे जो अहले बैत से मुतालिक है, इतनी अहादीस है। इस तरह से जाता रहा कि लोग जब तक मुसलसल सुनेंगे नहीं उनके दिलों के अंदर बात नहीं उतरेगी। उनके उलमा ने जानते बूझते हुए आले मोहम्मद के पैगाम को पहुँचने नहीं दिया। हम पे लाजिम है कि हम जिस तरह से हो सके पहुँचाएँ, हम पे लाजिम है। ऐज़ाने गिरामी आपके कभी जहनों में आया इतनी जहमतें उठाते हुए भी जनाब ज़ैनब कुबरा ने किस तरह से पैगाम पहुंचाया? चला ना बुझाइएगा, सुन लीजिएगा, मेरा वादा है आपसे कि आज जो चंद जुमले मिसाब के पेश करूंगा आप जरूर मुसाब होंगे। जनाब ज़ैनब उस हालत में भी जब पत्थर मार रहे हैं तो आवाज़ देके कहती है हम
نبی کی نواسی ہیں, ہر آدمی سننے پہ مجبور ہے. اذان گرامی, آپ کو آزاداری بڑے سکون میں ملی ہے, آپ یہاں قالین پہ بیٹھے ہیں, سب پہ آپ کے سایہ موجود ہے. آپ جانتے ہیں یہ آزاداری کن کن زحمتوں سے ہم تک آئی ہے. آپ تو سکون سے بیٹھے ہیں نا, کوئی آپ کو تازیانہ تو نہیں مارے گا. کچھ بیبیاں ریت پہ بیٹھی تھی, وہاں پہ بھی آزاداری کر رہی. آج میں صرف آزاداری سے متعلق پیش کروں گا مسائل. تاریخ میں جناب سید الشہداء, آپ تو میں نے جانتا ہوں بہت سے لوگ جا رہے ہیں زیارت پہ. سب سے بڑی زندگی کی یہ سعادت ہے اگر کوئی اربعین پہ کربلا کی زیارت کر لے. میں نے روایات دیکھی ہیں کہ امام حسین اپنے ہر زائر کو اس کے نام سے حسب نسب سے پہچانتے. یہ میرا زائر ہے, میری زیارت کے لیے آ رہا ہے. آج آپ دنیا میں 2-3 کروڑ سے زیادہ زیارت جناب سید الشہداء کی تشریف لے جاتے ہیں. ہر زائر کو اس کے نام سے حسب نسب. اذان گرامی, تاریخ میں ایسا بھی وقت آیا جب بنی عباس نے پابندی لگائی کہ کوئی زیارت پہ نہ جائے. جو زیارت پہ جانا چاہتا ہے اتنا پیسہ دے جیسے اپنا مکان بیچ کے فقیر ہو جائے. پھر بھی لوگوں نے زیارت ترک نہیں کی. لوگ مکان سب کچھ بیچ کے زیارت کے لیے جاتے تھے. انہوں نے دیکھا کہ زیارت نہیں رک رہے, یا جو زیارت پہ آئے گا اپنا ایک ہاتھ کٹوا دے پھر زیارت کرے. خدا کی قسم اس وقت بھی زیارت نہیں رکی. یہاں تک ہے کہ پل بغداد پہ خاتون آئی, سپاہیوں نے کہا کہ اپنا ہاتھ نکالو, تم جانتی ہو ہم ہاتھ کاٹتے ہیں؟ اس نے کہا ہاں جانتی ہوں ہاتھ کاٹتے ہو. کہا ہاتھ نکالو, اس نے اپنا الٹا ہاتھ رکھا. کہا نہیں ہم سیدھا ہاتھ کاٹتے ہیں. کہا سیدھا ہاتھ تو تم نے پچھلے سال کاٹ دیا تھا. سیدھا ہاتھ تم نے پچھلے سال کاٹ دیا تھا. کہا ایک ہاتھ کٹوا چکی ہو پھر بھی آ گئی ہو. کہا اگر میرے زیادہ ہاتھ ہوتے میں ہر ہاتھ کٹوا کے امام حسین کی زیارت کے لیے آتی. پتہ نہیں میں بات پہنچا سکوں نہ پہنچا سکوں. میں نے آپ سے کہا نا کہ آج مصاب ہوں گے. میں دو چار پانچ منٹ میں نے سب جملے کہے ہیں, اس کو ذہن میں رکھیے گا. اسے برا نہ منائیے گا, اسے دل میں اتاریے گا. ہمارا واجب و لازم ہے پیغام پہنچانا, آل محمد کا پیغام عام کرنا. اذان گرامی, بڑی بڑی زحمتوں میں ایک ملتا ہے. ایک سگزادی تھی, بیوہ تھی, گھر میں 4 بچے تھے. بچوں سے کہتی تھی دن میں باہر جاتے ہو جاؤ, رات میں باہر نہ جانا, حالات خراب ہیں بغداد کے, اچھے حالات نہیں. ایک رات میں ماں نے کہا بچوں میرے ساتھ چلو. کہا ماں رات کا وقت ہے, آپ تو کہتی ہیں رات میں باہر نہ جاؤ. کہا نہیں بہت ضروری کام ہے. بغداد سے باہر لے کے کہا بچوں بیٹھ جاؤ, دور دور چراغ نظر نہیں آ رہا. کہا بچوں ہم کربلا کے ماننے والے ہیں, ہمارے مولا شہید کیے گئے تھے. مولا کے بیٹے کا نام علی اکبر تھا, ان کے سینے میں برچھی لگی تھی. ایک بیٹا علی اصغر تھا, ان کے گلے میں تیر مارا گیا تھا. مولا کی ایک بیٹی تھی جن کی بالیاں چھین لیے گئے تھے. ماں نے مسائل پڑھنا شروع کیے, بچے بہت بلند آواز سے رونے لگے. صحیح زادی تھی, سادات کا احترام سیکھیے گا. کبھی بھی اپنے دلوں سے سادات کا احترام نہ کریں. اذان گرامی, اس کی زادی نے مسائل پڑھے, بچے بہت روئے. اچانک ایک مرتبہ اس خاتون نے مسائل روکنے کے بعد کہا بچوں تم میں سے کسی کو یہ مسائل یاد ہو گئے؟ ایک بیٹے نے کہا اماں مجھے مسائل یاد ہو گئے. کہا بیٹا اب تو مسائل سنا لے تاکہ میں بھی رو. لوگوں نے کیسے کیسے حالات میں مجالس لی. اس بیٹے نے مجلس پڑھی, ماں بھی بیٹھ کے رو رہی تھی. کہا اماں آپ نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا ہم کون ہیں؟ کہا بیٹا ڈرتی تھی تم باہر لوگوں کو نہ بتاؤ, ہم مار دیے جائیں گے کہ ہم اہل بیت رسول کی نسل سے ہیں. عزیزان گرامی, یہ مجالس بڑی زحمتوں سے پہنچی ہیں. اگر میرے سر دیکھیے گا, چند سال پہلے میں دیکھ رہا تھا بغداد کے اندر یا نجف سے لوگ جا رہے ہیں کربلا کے راستے میں, تو ایک آدمی لوگوں سے رو رو کے کہہ رہا ہے خدا کا واسطہ, حسین کا واسطہ, میرے دسترخوان پہ تبرک. ارے یہ کون ہے امام حسین جن کے نام پہ پوری دنیا میں لوگ تبرک کھلا رہے ہیں؟ وہ حسین جو خود دنیا سے بھوکے پیاسے چلے گئے, آج سب سے زیادہ ان کے نام پہ کھلایا جاتا ہے. جب گئے نا اندر, وہاں پہ کیمرہ پورے گروپ کے ساتھ اندر گیا, جانتے کیا تھا وہاں پہ؟ ایک چھوٹا سا باغ تھا, اور اس باغ سے اس نے کھجور جمع کر رکھے تھے, روٹیوں کے ٹکڑے کاٹ کے اس میں کھجور رکھے تھے. کہ کیا ہے یہ؟ کہ میں پورے سال کھجور اگاتا ہوں کہ جب حسین کے زائرین آئیں گے میں اپنے ہاتھ سے انہیں تبرک کھلاؤں گا. ارے وہ امام حسین جو بھوکے پیاسے کا آج دنیا میں سب سے زیادہ مولا حسین کے نام پہ کھلایا جاتا ہے. سندھ کے اندر ایک ہندو خاندان کی خاتون کو دکھایا, وہ دکھا رہے تھے. کہا میں امام حسین کی یہ سبیل کے شربت کو لے کے آئی. اب وہ سب رکے ہوئے تھے, کبھی ہندو کے ہاتھ کے شربت نہیں پیتے. اس نے کہا پریشان نہ ہونا, میں نے ایک سید زادے سے بھی یہ شربت بنوایا, میں جانتی ہوں ہمارے ہاتھ کا نہیں پیئیں گے. میں نے یہ سید زادے سے یہ شربت بنوایا کہ مولا حسین کے نام پہ منت پوری کرنے جا رہی ہوں. کون ہے امام حسین علیہ السلام؟ برطانیہ کے اندر ایک آدمی نے پوچھا کہ یہ کیا بات ہے, لوگ یہاں پہ ماتب کر رہے ہیں, یہ جلوس نکلا سبیلے ہیں. کہا ہمارے مولا 1400 سال پہلے شہید کر دیے گئے. اس نے جانتے کیا کہا؟ اس نے کہا واہ رے امام حسین, خود تو بھوکے پیاسے چلے گئے, پوری دنیا کو کھانا کھلا رہے ہیں.
आज सबसे ज्यादा मौला हुसैन के नाम पे खिलाया पिलाया जाता है। आपके मेरा वादा है आपसे, यहाँ पे जो जुलूस निकले सबीले लगे, हर आदमी सवाल करे किस हुसैन का गम मना रहे। मेरा दिल कहता है यहाँ पे लोगों में कन्वर्जन बहुत तेज हो जाएगी। ऐसा निकला मेरे साथ चलिएगा। एक वाक्य पेश करना चाह रहा हूँ, तारीख बगदाद के हाशिए पे मौजूद है। सब वाक्य शक न कीजिएगा। मैंने कुछ उलमा से पूछा, उन्होंने मुतअद्दिद हवाले दिए हैं। एक खातून थी, नाबीना थी, टांगे नहीं थी, बेटे की पुष्प पे सवार बेटा लेके जा रहा था ज्यारत इमाम हुसैन के लिए। कहा करबला। जब पुले बगदाद पे पहुंचे, कहा जा रहे हो? कहा मैं ज्यारत पे माँ को लेके जा रहा हूँ, चेहलुम आया है, मैं अपनी माँ को करबला की ज्यारत कराना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि माँ को उतार दे। एक मरतबा माँ को जैसे उतारा, उन्होंने उसका गला काटा, कत्ल करके उसको धक्का दे दिया। कहा फरात के अंदर। एक मरतबा बूढ़ी खातून ने पूछा, मेरा बेटा कहा है, मैं चल नहीं सकती। तो उन्होंने कहा कि हमने तेरे बेटे का कत्ल कर दिया है, जा अपने बेटे को हुसैन के पास से मांग लेकर मांग सकती है। अब वो बूढ़ी माँ थी, जवान बेटे का गम बर्दाश्त करने के लिए किसी ज़ैनब या लैला का कलेजा चाह रही है। अब वो तड़पने लगी, रोने लगी। रोते रोते एक मरतबा उसके मुंह से कोई गुस्साखी हो गई। उसने कहा, रे मैं हुसैन की ज़ियारत के लिए आई थी, अब्बास ने मेरा बेटा छीन लिया। बस ये जुमला कहना था कि कुछ ही देर के अंदर देखा कि अचानक सामने से कोई आ रहा है। उसने कहा, अम्मा मैं वापस आ गया। तारीख बगदाद के हाशिए पे है। कहा बेटे ने कहा, अम्मा मैं वापस आ गया। कहा बेटा, उन सिपाहियों ने मुझसे कहा था उन्होंने तुझे मार दिया है। हाथ लगा के देखा कि बेटा बिल्कुल सही सालिम है। कहा हाँ अम्मा मैं वापस आ गया। कहा बेटा तू कैसे वापस आ गया? कहा अम्मा उन्होंने मुझे काट के, मेरा गला काट के मुझे फरात में फेंक दिया था। कहा लेकिन अम्मा आपने कहा ना अब्बास ने मेरा बेटा छीन लिया। कहा मौला अब्बास मुझे वापस लेके आए। कहा कि मौला मुझे माफ कर दे, मैंने बड़ी गुस्साखी कर दी थी। कहा कौन ले गया? का मौला अब्बास। का मुझे मौला अब्बास से मिला दे। नाबीना चीन का मौला अब्बास मुझे माफ कर दे। अजीब गरीब अल्फाज है। का मौला अब्बास मुझे माफ कर दे, मैंने गुस्साखी कर दी थी, मेरा बेटा आपने छीना। मैं ये कहना नहीं चाहती थी, बस बेटा पर छीन गया था, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रहा था। तो एक मरतबा वो खातून को उसने सुना कि जनाब अब्बास ने कहा, जा मैंने माफ किया, तू मेरे भाई की जायरा, तू मेरे मौला की ज़ियारत के लिए आई है, मैंने माफ कर दिया है, जायरा है तू, मैंने माफ किया। कहा अगर आपने मुझे माफ किया तो मुझे हाथ चूमने दे। मैं अब्बास हूं। दोबारा कहा कि हाँ मौला मैं जानती हूँ आप अब्बास हैं, आप मौला अब्बास हैं, मुझे अपने हाथ दीजिए, मैं आपके हाथ चूमना चाहती हूँ। कहा कि तू जानती नहीं मैं अब्बास हूँ। कहा हाँ मैं जानती हूँ अब्बास, मैं आपके हाथ चूमना चाहती हूँ। कहा अगर मेरे हाथ सालिम होते, कोई मेरी भतीजी सकीना को तमाचे ना मारता, कोई मेरी बहनों की चादर ना छीनता। मैं जुमला तो कह गया हूँ। बहुत रोए। कहा कि मौला मुझे माफ कर देगा, मैंने माफ कर दिया, तू मेरे मौला की ज़ायरा है, जो मेरे भाई की ज़ियारत के लिए आए, मैं कभी उससे नाराज नहीं होता। इस सारे के सारे शहर में, मुल्क में, हर जगह पे मौला का ऐसा जुलूस निकले, मेरी आपसे दरख्वास्त है, हर आदमी सवाल करे किसके मानने वाले। का हम हुसैन के मानने वाले हैं, हम अब्बास के मानने वाले, जरा मेरे साथ चलिएगा। हाथ जोड़ के आपको कुछ सर जुमले कहने वाला हूँ, मसाइब के सर जुमले। बहुत से सादात जनाबे ज़ैनब के मसाइब बर्दाश्त नहीं कर पाते। मैं जनाबे ज़ैनब के कुछ सर जुमले पेश कर रहा हूँ। जब जनाबे ज़ैनब कुबरा मदीने वापस आए, तो एक मरतबा का बेटा सज्जाद, मुझे पहले मेरे नाना के रोजे पे ले चलो। एक मरतबा नाना के रोजे पे आए, मेरे साथ चलिएगा। नाना के रोजे पे आए, दोनों हाथ दरवाजे पे रखे, बुलंद आवाज से रोके कहा, या जद्दा इन्नी नाइयतुन इलैका बिवलदिकल हुसैन। नाना मैं आपके नवासे हुसैन की सुनानी लेके आई हूं। नाना मैं 70 कदम के फासले पे खड़ी थी, जब शिमर सीने पे सवार हुआ, जब दाढ़ी को पकड़ा, सर के बालों में हाथ। नाना मैं 70 कदम के फासले। रिवायत के अल्फाज है, सारे मदीने वाले बुलंद आवाज से रो रहे थे। शायद मैंने रिवायत पेश कर दी थी, बुलंद आवाज से रो रहे थे। जब सब रोते रोते चुप हो गए, जनाबे ज़ैनब ने कहा, नाना अगर ना महरमों का मजमा ना होता, मैं कलाइयों से चादर हटाती, नाना मैं अपने बाजुओं के निशान दिखाती, नाना मैं आपको बताती आपकी उम्मत ने मुझे कितने ताज़ियाने मारे, नाना मैं आपको बताती आपकी उम्मत ने मेरे पे कितना जुल्म किया। एक मरतबा रोजा रसूल में जनाबे ज़ैनब कुबरा जब अंदर गई, तो एक मरतबा बीबी आने लगी, पुरसा देने लगी। रिवायत के अल्फाज है, इतने में जनाबे उम्मुल बनीन तशरीफ लाए। जनाबे उम्मुल बनीन ने कहा, बीबी मैं आपको मौला हुसैन का पुरसा देती हूँ। जनाबे ज़ैनब ने रोके कहा, अम्मा मैं आपको अब्बास का पुरसा देती हूँ। जनाबे उम्मुल बनीन ने कहा, मुझे कोई अब्बास का पुरसा ना दो,
मुझे सिर्फ मेरे मौला हुसैन का पुरसा दो, मेरे सारे बेटे मेरे मौला पे कुर्बान। अभी अभी कोई रोने में बुखल ना करे, मैं दो से चार मिनट की जहमत दूंगा का कोई मुझे मेरे बेटों का पुरसा ना दो, मुझे सिर्फ मेरे मौला हुसैन का पुरसा दो। बस भाई एक मरतबा जनाबे ज़ैनब ने सामान खोला, अलम का भरेरा निकाला, का अम्मा मैं कर्बला से हदिया लाई हूँ। का ये क्या है? का अब्बास के अलम का भरेरा। जनाबे ज़ैनब ने जब भरेरा दिया, जनाबे उम्मे उम्मल बनीन ने अलम के फरेरे पे हाथ फेरना शुरू किया। कभी भी इस पूरे फरेरे पे सुराख ही सुराख है। अम्मा दो हाथों के निशान भी है। अब्बास को तीर लगे, नेजे लगे, तलवारें लगी, लेकिन जब तक बाजू कलम नहीं हुए, अब्बास ने अलम छामे रखा। हमारे पर्दों का मुहाफिज जब बाजू कलम हुए। परवरदिगार, बस भाई मैंने मुख्तसर से मसाइल जो पेश किए आपने सुन लिए। रिवायात के अल्फाज हैं, मदीने का कोई ऐसा घर नहीं था जहाँ गिरिया ना हो। बीबियाँ घर वापस आई, जानते हैं किस किसने इस्तकबाल किया? एक छोटी सी बच्ची खड़ी थी, उस बीबी का नाम जनाबे फातिमा सोगरा बताया जाता है। बीबी ने सवाल किया, एक एक बीबी की गोद को देखा, शायद तलाश कर रही हूँ मेरा भाई अली असगर कहाँ है। अब कोई बीबी किसी को बता नहीं रही हम पे कितने मसायब गुजरे हैं, ऐसा ना हो कि कोई मसायब सुन के मर जाए। जब तलाश करता देखा ना जनाबे सोहरा को, तो उस मकाम पे एक बीबी ने कहा, का सोहरा कब तक तलाश करती रहोगी, हम कब तक छुपाते रहेंगे, बस इतना देख लो मर्दों में सज्जाद बाकी है, बच्चों में बाकिर बाकी है, और कोई भी वापस नहीं आया। हाथों को बुलंद करके अगर देख सके तो मेरी तरफ देखिएगा। परवरदिगारा परवरदिगारा वास्ता उन माओं का, देखिएगा मेरी तरफ हाथ बुलंद करके, माओं का वास्ता जिन्होंने बच्चों को आगोश में नहीं लिया हुआ। क्यों? क्योंकि माओं के हाथ बस से बर्दन है। परवरदिगारा बच्चों ने माओं के गलों में बाहें डाली थी, जब भी बच्चे के हाथ थकते थे बच्चे के हाथ छूट जाते थे। पुश्ते नाका पे बच्चा गिरता था, पिछले ऊंट के पांव में बच्चा आके शहीद हो जाता, न जाने कितनी माओं की गोदे हो जाएगी। परवरदिगारा वास्ता उन माओं का जिनके बच्चे उस पूरे रास्ते में शहीद होते रहे। मैंने बहुत सोचा, इमाम हुसैन के इतने बच्चे नहीं है, अगर आप करबला से उस रास्ते से जाए ना शाम दमिश्क, जिस रास्ते से बीबियां गई थी उस पूरे रास्ते में बच्चों की कब्रें, और हर कब्र पे लिखा, अगर लड़के की कब्र है तो लिखा हाजा इब्न हुसैन, हुसैन के बेटे की कब्र है, और अगर बच्चे की कब्र है तो लिखा हाजा ही बिन हुसैन, हुसैन की बेटी की कब्र है। इमाम हुसैन के इतने बेटे बेटियां नहीं थे। जानते क्या उलमा ने जवाब दिया? उलमा कहते हैं कि उस रास्ते में जब लोग आके देखते थे ना कि एक बच्चे की लाश मिली है, तो सवाल करते हैं किसकी लाश है, कभी हुसैन के असीरों का काफिला गुजरा है। वो लोग जानते नहीं थे बच्चा किसका है, वो कहते थे हो ना हो ये हुसैन का बेटा होगा, हो ना हो ये हुसैन की बेटी होगी। पूरे रास्ते में न जाने कितने बच्चों के, 42 बच्चे गए थे, जब वापस आए तो 10 बच्चे भी बाकी नहीं थे। मैंने तो पढ़ दिया, आपने सुन लिया। परवरदिगारा वास्ता उन माओं की गोदों के उजड़ने का, हमारे जितने मोमिन और मोमिनात बे औलाद है सबको औलाद इनायत फरमा, मकरूजों के कर्जे अदा फरमा, परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा। परवरदिगारा जितने भी हमारे इस वक्त मकामात मुकद्दस हैं सबकी हिफाजत फरमा, खुसूसन इराक और शाम के रोज़ों की हिफाजत फरमा। परवरदिगारा दाइश को, आले सऊद को गारत फरमा, मोमिनीन की हिफाजत फरमा, खुसूसन जन्नतुल बकी जन्नत मौला के रोज़े दोबारा तामीर होता देखना नसीब फरमा। आंखों में आंसू है, मैं एक सवाल करूंगा, मैं हमेशा सवाल करता हूँ, आपने कभी नहीं देखा होगा किसी बीमार से बिस्तर लूट लिया गया,
शाम गरीबा में एक बीमार से बिस्तर भी लूट लिया गया था। परवरदिगारा शाम गरीबा के आबिद बीमार का वास्ता हमारे तमाम मरीजों को सेहत को लेना था। बहुत से लोगों ने अल्तमा से दुआ ली है, परवरदिगारा सबकी दुआएं मुस्तजाब फरमा। परवरदिगारा इस इमाम बारगा को तरक्की नायत फरमा। जितने अजादार यहाँ मौजूद हैं मोमिनिन मोमिनात की हिफाजत फरमा, हमारी नस्लों में अजादारी मुंतकिल फरमा। परवरदिगारा ये जितने हमारे बच्चे हैं इनके ईमान को महफूज फरमा, हमारी बच्चियों की परवरदिगारा हिजाब की हिफाजत फरमा। परवरदिगारा जहाँ जहाँ मोमिनिन बसे उनके जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। बहुत से लोग ज़ियारत पे जा रहे हैं, परवरदिगारा सबकी ज़ियारत में हिफाजत फरमा। आखिरी दुआ को अपने अपनी हाजा जहन में लाइएगा। परवरदिगारा इस वक्त दुनिया के हालात बहुत खराब है, खुसूसन इराक के, शाम के, बहरीन के, यमन के, अफगानिस्तान के, कश्मीर के, पाकिस्तान के, नाइजीरिया, सब मोमिनीन की हिफाजत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम बिहक मुहम्मदिन वालिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मक्सूमीन। मातम हुसैन।